વિદ્યાર્થી મિત્રો વેલકમ ટુ શાહિન એજ્યુકેશન તો આ વિડીયોમાં આપણે ધોરણ પાંચ સ્વ અધ્યયન ભાગ બે તેમાં હિન્દી એનો એકમ ચાર અપની તેના પ્રશ્નોનું સોલ્યુશન કરીશું તો ચલો વિયોને સ્ટાર્ટ કરીએ તો અહીં એકમ ચાર સોચ અપની અપની આપવામાં આવેલું છે તેમાં પ્રશ્ન એક છે સહી વિકલ્પ ચૂન કર બોક્સ મેં ટીક નિશાન કીજે તો પર चित्र दिया गया है पहला प्रश्न है चित्र किस समय का है तो उसका जवाब है सुबह का दूसरा प्रश्न है चरवाहे की बिल्कुल नजदीक में कौन है तो कुत्ता तीसरा प्रश्न है लड़कियां क्या कर रही है तो तितली के पीछे दौड़ रही चौथा प्रश्न है सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं तो उसका जवाब है उड़ रहे पांचवा प्रश्न है चरवाहा क्या कर रहा है तो उसका जवाब है गाय चरा रहा है छठा प्रश्न है चित्र में कितने घर हैं तो उसका जवाब है पांच आगे प्रश्न दो अपनी पाठशाला के बारे में दस बारह वाक्य लिखिए तो मेरी पाठशाला का नाम सर्वोदय विद्यालय है मेरी पाठशाला बहुत विशाल है इसमें पहली से लेकर आठवीं कक्षा तक की पढ़ाई होती है सभी कक्षाएं बड़ी और साफ सुथरी है हमारी पाठशाला में एक विज्ञान प्रयोगशाला और एक कंप्यूटर कक्ष भी है हमारे प्रधानाचार्य बहुत अनुशासित हैं सभी शिक्षक बहुत ज्ञानी और स्नेही हैं वे हमें मन लगाकर पढ़ाते हैं हमारी पाठशाला में हर साल खेल-कूद महोत्सव और सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं मुझे अपनी पाठशाला पर गर्व है आगे देखिए प्रश्न तीन दिया गया है नीचे दिए गए चित्र के आधार पर पांच सात वाक्य लिखिए तो यहाँ पर चित्र दिया गया है बगीचे का इस पर से हमें वाक्य लिखने होंगे तो पहला वाक्य है यह एक सुंदर बगीचे का चित्र है दूसरा वाक्य है बगीचे में एक फिसल पट्टी लगी हुई है तीसरा वाक्य है एक लड़की फिसल पट्टी से फिसल रही है चौथा वाक्य है हवा से लड़की के बाल उड़ रहे हैं पांचवा वाक्य है नीचे खड़ा लड़का उसे देखकर खुश हो रहा है छठा वाक्य है चित्र में एक पेड़ और पीछे पहाड़ भी दिखाई दे रहे हैं सातवां वाक्य है दोनों बच्चे खेल कर बहुत आनंदित हो रहे हैं आगे प्रश्न चार दिया गया है नीचे दिए गए चित्रों को देखकर कहानी पूर्ण कीजिए कहानी पूरी करने में दिए गए शब्दों की मदद ले सकते हैं तो कहानी का नाम है बातूनी कछुआ यहाँ उसके चित्र दिए गए हैं और यहाँ पर हमें सही विकल्प चुनकर बातूनी कछुआ कहानी लिखिए ऊपर विकल्प दिए गए हैं नीचे कहानी दी गई है तो एक झील पर एक कछुआ और दो सारस रहते थे वे तीन अच्छे मित्र थे गर्मियों में झील सूखने लगी तो सारस ने बताया कि दूसरे जंगल में एक झील है हमें वही जाना चाहिए। उन्होंने एक छड़ी ली और कछुए से कहा तुम इसे अपने मुंह से पकड़ लो और बोलना मत चाहे जो हो जाए दोनों सारसों ने छड़ी के कोने को अपनी चोंच से पकड़ लिया और उड़ने लगी तीनों को उड़ता देख बच्चे बड़े सभी हंगामा मचाने लगे तभी कछुआ बोला ये शोर क्यों कर रहे हैं तभी नीचे गिरकर वह मर गया प्रश्न पांच है यहाँ पर बगीचे पेड़ पौधे बादल बारिश आदि का प्राकृतिक चित्र बनाएंगे तो ये चित्र आपको यहाँ पर बनाना है तो वीडियो गमे तो वीडियो ने लाइक शेयर सब्सक्राइब करने भूलता नहीं